ये देखिए एंड्रॉयड मल्टी टूल ओपन करने के बाद जो है तो Xiaomi A2 A+ ये जो है एक ही उसमें क्लिक में हो जाएगा। पैटर्न FRP मोबाइल को बंद कर लिए हैं, स्विच ऑफ कर लिए हैं। Redmi A2 है और इसको जो है तीनों की एक साथ प्रेस करने के बाद कनेक्ट कर देंगे केबल को, तो आपका पैटर्न FRP जो है क्लियर हो जाएगा। बराबर से कनेक्ट नहीं हो पाया, दोबारा से फिर कनेक्ट करेंगे। तीनों की एक साथ प्रेस करके जो तो अपना तीनों की एक साथ प्रेस करके कल जो है इसको बैक करेंगे। बैक करने के बाद फैक्ट्री रीसेट एंड FRP में क्लिक करने के बाद ये कनेक्ट कर देंगे मोबाइल को तीनों की प्रेस हाथ करके। ये देखिए अपना चालू हो गया, कनेक्ट हो गया। पैटर्न प्लस FRP जो है दोनों चीज़ क्लियर हो जाएगा। 1 क्लिक में ही इमीडिएट CPU है। ऑल डन। कोई इसमें क्रेडिट नहीं कट रहा है। ऑन होने मोबाइल को ऑन होने में थोड़ा सा समय लगेगा। Xiaomi का मोबाइल है, Redmi A2 है। पैटर्न प्लस दोनों FRP इसका क्लियर हो गया है। देखते जाइए मैंने कैसे इसका पैटर्न प्लस FRP दोनों चीज़ क्लियर किया। आप भी बहुत आसानी से कर सकते हैं एंड्रॉयड मल्टी टूल के माध्यम से। और मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें एवं लाइक करें, जो कि आपके सब्सक्राइब और लाइक से मेरी भी जो है तो कुछ और कोशिश करूँगा नई नई जानकारी आपको देने के लिए। और जो अगर कुछ त्रुटियां हों मेरे वीडियो में तो भाई समझ के माफ़ करना। जो अगर मेरे से ज़्यादा नॉलेज वाले देख रहे हैं तो गलत कमेंट ना करिएगा। जो गलत होगा तो बताइएगा, तो मैं उसको सुधारने की कोशिश करूँगा। थोड़ा ऑन होने में समय लगता है। अभी ऑन ही हो रहा है अपना मोबाइल। मेरी यही कोशिश, जो छोटे छोटे दुकानदार हैं उनको नॉलेज हो, जो यहाँ वहाँ परेशान रहते हैं तो जो तो अपने खुद काउंटर से ही कर सकते हैं। जिन भाइयों को एंड्रॉयड मल्टी टूल का एक्टिवेशन कराना हो तो मेरे संपर्क कर लें, कॉल कर लें, मैं उनका एक्टिवेशन कर दूंगा। कोई भी टूल चाहिए आपको A to Z टूल का एक्टिवेशन कर दूंगा। और मोबाइल रिपेयरिंग के लिए भी आपको जानकारी फुल देते जाऊंगा, नॉलेज। फॉर्मेट होने का थोड़ा सा समय लगता है ऑन होने में मोबाइल को। पूरी फुल वीडियो आपको मैं दिखा रहा हूँ, फुल वीडियो देखें तभी समझ में आएगा आपको कि मैंने कैसे किया पैटर्न प्लस FRP और आगे कैसे बढ़ाना है प्रोसेस को। एक बार देख लेंगे तो बार बार आपको वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है, समझ जाएंगे तो।
यह एंड्रॉयड वर्जन 13 था। हम तो कब 2-4 साल में एक दिन में घर में वीडियो क्वालिटी तो मैं आपको उतनी अच्छी नहीं दे पा रहा हूँ, पर एक कोशिश कर रहा हूँ जितना अच्छे से अच्छा हो सके मैं आपको क्वालिटी दूँ। मेरे गुरु मोबाइल रिपेयरिंग गुरु ज्ञान विद्यासागर @ मोबाइल गुरु ज्ञान 12 को जो है चैनल है मेरा, ये जो सब्सक्राइब करें और आगे शेयर करें। ये जो है अपना आगे बढ़ा रहे हैं प्रोसेस। इसकी सेटअप ऑफिशियल मोर एक्सेप्ट स्किप कर देंगे। यहाँ पर आएगा प्रोसेस हो गया। गेटिंग रेडी है, अपना रेडी हो रहा है। एंड्रॉयड मल्टी टूल से एक बार पैटर्न और FRP करने के लिए बेस्ट टूल है। किसी में आपका क्रेडिट भी लगता है, प्लस असिस्टेंट मोड से भी आपका हो जाता है। मोबाइल गुरु ज्ञान चैनल को हमारे सब्सक्राइब करें और आगे शेयर करें, जो कि और हमारी हिम्मत पड़े वीडियो बनाने के लिए। सीम लगी इसलिए थोड़ा सा प्रोसेस स्लो है। ये पूरा सेटअप क्लियर हो गया। ये देख सकते हैं पैटर्न FRP दोनों क्लियर हो चुका है। ये अपना आमिया भी ओके है। चलिए, आप लोग को सब लोग जो देख रहे हैं, आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। एक चैनल को मेरे सब्सक्राइब एवं लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और जो भी गलतियाँ होंगी कमेंट करके मेरे को जानकारी दीजिए, तो मैं भी सुधारने की कोशिश करूँगा।